बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरीज़ कुछ ऐसे होते हैं जिनकी शिकायत होती है, बल्कि उनके लवाहिकीन की शिकायत होती है कि ये खर्राटे बहुत लेते हैं। तो आज हम इस पर बात कर रहे हैं। लेट्स स्टार्ट। खर्राटे कैसे पैदा होते हैं? जब हम सांस लेते हैं तो हम पहले हवा को अंदर लेकर जाते हैं फेफड़ों में, फिर हम हवा बाहर लेकर आते हैं। जब ये हवा गुज़रती है और रास्ता काफ़ी खुला हो तो कोई आवाज़ पैदा नहीं होती और हम बिल्कुल नॉर्मल तरीके से सांस लेते हैं, अंदर भी लेकर जाते हैं और बाहर भी लेकर आते हैं। लेकिन अगर रास्ते में कहीं भी रुकावट आ जाए, कहीं रास्ता तंग हो, तो आवाज़ पैदा होगी। ये जो आवाज़ पैदा होती है सांस के साथ, इसको हम खर्राटे कहते हैं। ये नॉर्मल लोगों में भी हो सकते हैं। वो कैसे? जैसे अगर एक शख्स नींद बहुत कम लेता है, नॉर्मल इंसान को 7 से 8 घंटे सोना चाहिए, लेकिन अगर आप इससे कम सोएंगे तो आपकी नींद बहुत गहरी होगी, और जब गहरी नींद होगी तो हमारी गर्दन के मसल्स, इनके टोन कम हो जाते हैं, रास्ता तंग हो जाता है हवा के गुज़रने के लिए। अगर बहुत ऊंचा तकिया लेकर सोएं और थोड़ी सीने के पास आ जाए तो गर्दन के बेंट होने की वजह से रास्ता तंग हो जाता है। कुछ मेडिकेशंस की वजह से भी खर्राटे आ सकते हैं, बिकॉज़ दवाई की वजह से भी नींद गहरी हो जाती है। इसके अलावा मोटापा, वज़न अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो गर्दन के टिश्यूज़ भी बढ़ जाते हैं, फैट्स जमा हो जाती हैं इन नेक, और हवा के गुज़रने के लिए रास्ता तंग हो जाता है, जिसकी वजह से आवाज़ पैदा होती है, जिसे हम खर्राटे कहते हैं। ये तो थे नॉर्मल खर्राटे और इनकी वजूहात। अब बात करते हैं एबनॉर्मल खर्राटों की। मरीज़ के साथ सोने वालों की नींद डिस्टर्ब हो जाती है। इतनी तेज़ आवाज़ होती है इन खर्राटों की, और समटाइम्स दूसरे रूम में भी सुनाई देते हैं। इनको हम एबनॉर्मल खर्राटे कहते हैं। इनकी क्या वजह होती है? नाक से शुरू कर लें फेफड़ों तक, रास्ते में कहीं भी रुकावट होगी तो इसकी वजह से खर्राटे आ सकते हैं। यानी नाक में नाक की हड्डी टेढ़ी हो सकती है, नाक में एबनॉर्मल गदूद या नाक के अपने गदूद अगर बढ़ जाएं तो इससे भी जगह तंग हो सकती है। एलर्जी या इन्फेक्शन की वजह से सोजिश हो सकती है और सारे मसल्स सूज जाते हैं, जो खर्राटों की वजह बनते हैं। अब आते हैं गले की तरफ। टॉन्सिल्स का साइज़ बढ़ जाना, ज़बान का साइज़ बड़ा होना, नशे की वजह से या सिगरेट पीने की वजह से तालू नीचे गिर जाता है और जगह तंग हो जाती हैं हवा के गुज़रने के लिए। ये भी एक वजह है खर्राटों की। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट यानी कि इलाज की। सबसे पहले अपने सोने की टाइमिंग को ठीक करें। 7 से 9 घंटे की प्रॉपर स्लीप लें। ऐसी नींद लें जिसमें आप सुबह फ्रेश होकर उठें। स्लीपिंग पोजीशन बहुत इम्पोर्टेंट है। सीधा ना सोएं, तकिया ज़्यादा ऊंचा ना लें, दाएं तरफ करवट लेकर सोएं। अगर मोटापे का शिकार हैं तो पहले अपने वज़न को कंट्रोल करें। नॉर्मल अफराद तो इससे ही ठीक हो जाते हैं, लेकिन दूसरे जो अफराद हैं जिन्हें एबनॉर्मल खर्राटे आते हैं, उनके टेस्ट किए जाते हैं, एक्सरेज, सीटी स्कैन, एमआईआर किए जाते हैं। 48 आवर्स तक इनको एब्जॉर्प्शन में रखा जाता है कि क्या इशू है, ताकि इसका इलाज किया जा सके। जो कॉज है उसी का इलाज किया जाता है, और अगर बज़ाहिर कोई वजह सामने नहीं आ रही तो गले में जगह को खुला कर दिया जाता है। ये एक ऑपरेशन होता है जिसमें गले में जगह को ज़्यादा कर दिया जाता है। अगर इससे भी क्योर ना हो सके तो एक मशीन होती है जिसे कहते हैं बाईपैप। इसके ज़रिए हवा को गले के अंदर एंटर किया जाता है। पॉजिटिव प्रेशर के साथ ये भी रास्तों को खोल देती है।
मरीज़ सारी रात इसको लगाकर सो सकता है और ब्रीदिंग इसके ज़रिए होती है। और आखिरी हद ये है कि गले में एक सीटी लगाते हैं जिसके ज़रिए मरीज़ सांस लेता रहता है, जिसे दिन में बंद कर देते हैं और रात को चला लेते हैं। इस तरह से खर्राटों का इलाज किया जाता है और मरीज़ की कंडीशन के मुताबिक इसे ट्रीट किया जाता है। होम रेमेडीज़ नंबर 1, घी, देसी घी, काऊ घी नॉस्ट्रिल्स में लगा लें रात को सोने से पहले। ये एक बहुत ही इंस्टेंट सा क्योर है खर्राटों का। नंबर 2, टर्मेरिक मिल्क। 1 पिंच टर्मेरिक इन 1 कप वार्म मिल्क में ऐड करके आप रात को सोने से पहले पी लें। पुरसकून नींद आएगी आपको और आप खर्राटों से भी बच जाएंगे। होपफुली यू लाइक माई वीडियो। गॉड ब्लेस यू। अल्लाह हाफिज़।